अरे पुलिस सर, तुमने मेरे बच्चे को क्यों पकड़ा? अरे मैडम, इनमें से 2 शैतान हैं, मुझे समझ नहीं आ रहा असली चिंटू कौन है। अरे पापा, मैं आपकी मदद करता हूँ। रोबो बॉय, जल्दी से असली चिंटू का पता लगाओ। ठीक है मालिक, मैं अभी चेक करता हूँ। अरे मालिक, ये 1 नंबर वाला ज़ॉम्बी है। ओए ज़ॉम्बी, मैं तुझे बम से उड़ाता हूँ, भागो। अरे मालिक, ये 2 नंबर वाला राक्षस है। ओए राक्षस, ये ले। अरे बाप रे, भागो। अरे मालिक, ये असली चिंटू है। अरे पापा, ये असली चिंटू है।